Hallelujah, praise the Lord. खुदा की तमजीद हो. Peace be upon you all in Christ Jesus. मसीह यीशु में आप सबको मेरी तरफ से सलाम. My name is Mary Naseer. मेरा नाम मैरी नसीर है. And right now we are standing gracious TV platform. और आज हम gracious TV के प्लेटफॉर्म पर खड़े हैं. And today's my topic is. और आज का जो मेरा टॉपिक है. Our great salvation. हमारी अजीम निजात. If you do not take interest in this big salvation. अगर आप इस बड़ी निजात में दिलचस्पी नहीं लेते. So today try to know God's plan for our salvation. तो आज इससे निजात के लिए खुदा के मंसूबे को जाने की कोशिश करें. Still, if we remain unaware of wealth of our great salvation, फिर भी अगर हम अपनी इस बड़ी निजात की दौलत से गाफिल रहते हैं, so this negation will make us spiritually cautious and enslaved. तो ये गफलत हमें रूहानी तौर पर मुताज और गुलाम बना देगी. God has not kept us unaware of this. खुदा ने हमें ऐसा बेखबर नहीं रखा. God demonstrated His main plan on us through Jesus Christ. खुदा अपने रूह कुदस के वसीले अपने अहम मंसूबे को हम पर जाहिर करता है. First Corinthians chapter 2 and verse 12. पहला करंथियों 2 बाब 12 में. It is written in the word of the Lord. और खुदा के कलाम में कुछ यूं मरकुम है. And we have received God's spirit, not the world's spirit, so we can know the world's thing God has freely given us. हमने न दुनिया की रूह बल्कि वो रूह पाए जो खुदा की तरफ से, ताकि इन बातों को जाने जो खुदा ने हमें अनायत की हैं. Amen. आमीन. It is written in the word of the Lord. खुदा के कलाम में लिखा है. God has forgiven His Holy Spirit. खुदा ने अपना पाप रूह हमें बख्श दिया है. Which we can know all God's things. जिससे हम खुदा की तमाम बातों को जान सकते हैं. And all the delight that God's Lord has given us. और उन तमाम नेमतों को भी जिनको खुदा ने मसीह यीशु में पहले से हमें दे दिया है. So come back to the main point of our salvation. इसलिए आए निजात के अहम मकाम का मुताला करें. Which found in God's plan. जो खुदा के अजली मंसूबे में पाया जाता है. It is our sin. ये हमारा गुनाह है. That separated us from God's pure will and purpose. जो हमें खुदा की पाक मर्जी और मकसद से जुदा कर देता है. We should understand. हमें समझना चाहिए. Are we guilty? हम क्यों गुनहगार हैं? And why we sin? और हम क्यों गुनाह करते हैं? If we want to understand the prescription of our salvation, अगर हम अपनी निजात के भेद को समझना चाहते हैं, so these two questions are very important. तो फिर दो सवाल हमारे लिए बहुत ही अहमियत रखते हैं. Are we guilty? क्या हम गुनहगार हैं? Because we sin. क्योंकि हम गुनाह करते हैं. Are we do guilty? या क्या हम गुनाह करते हैं? Because we are sinner. क्योंकि हम गुनहगार हैं. Sin came from the man and world. गुनाह दुनिया में एक आदमी के सबब से आया. And sinfulness can be seen in Romans chapter 5. गुनाह और गुनहगार का ताल्लुक रोमियों 5 बाब में बखूबी देखा जा सकता है. The Paul apostle speak while talking about the beginning of sin. प्लस रसूल गुनाह के आगाज की बात फरमाते हैं. How sin affect us all? कि किस तरह से गुनाह हम सब में असर अंदाज होता है. Listen to his word. इसके अल्फाज गौर से सुने. It is written in the word of Lord. कुरान के कलाम में लिखा है. Romans chapter 5 and verse 12. रोमियों 5 बाब और इसकी 12 आयत में. The Paul apostle explain. प्लस रसूल ये वाज़ह करते हैं. Generation of human being is begin with Adam. कि नस्ल इंसानी आदम से शुरू होती है. And the effect of Adam's sins और आदम के गुनाह की is effect in human races. तासीर नस्ल इंसानी में असर करती रहती है. The result of इस जिसका नतीजा which human spiritual and physical death. इंसान की जिस्मानी और रूहानी मौत है. The apostle explain describes in earth this word. दूसरे सुर इसे इन अल्फाज में बयान करते हैं. Romans chapter 5 and verse 13 to 14. रोमियों 5 बाब 13 से 14 आयत तक. And with the other reference. और इसी तरह दूसरा हवाला. Romans chapter 5 and verse 17 to 19. रोमियों 5 बाब 17 से 19 आयत तक. Now that's true. और ये बात सच है. We have improved ourselves. Sinner in our thoughts. और हमने अपने बहुत से कामों में खुद को गुनहगार साबित किया है. The apostle Paul let this very clearly. प्लस रसूल बड़ी सफाई से फरमाते हैं. Romans chapter 3 and verse 10. रोमियों 3 बाब 10 आयत में. And with the second reference. और इसी तरह दूसरे हवाले में. Romans chapter 3 and verse 23. और रोमियों 3 बाब 23 आयत में.
So if someone asks us, इसलिए अगर कोई हमसे पूछता है, do you sin? क्या आप इसलिए गुनाह करते हैं? Because you are guilty. क्योंकि आप गुनहगार हैं. So we will have to say yes. तो हमें क्या कहना पड़ेगा? हाँ. If they ask us if you are guilty, अगर वो हमसे ये भी पूछे कि आप गुनहगार हैं, because you commit sin, क्योंकि आप गुनाह करते हैं, so we will have to say again yes. तो हमें दोबारा हाँ ही कहना पड़ेगा. The answer is correct in both cases. दोनों सूरतों में जवाब दुरुस्त हैं. Amen. Amen. The gospel says in very clear way, अंजील बड़ी सफाई से फरमाती है, we cannot excuse our sins with our good deeds. हम अच्छे-अच्छे कामों से अपने गुनाहों पर पर्दा नहीं डाल सकते. In the light of God's purification, खुदा की पाकीज़गी की रोशनी में, we can only see sinfulness. हम सिर्फ गुनहगार ही देखे जा सकते हैं. Our hope are not in our goodness. हमारी उम्मीद हमारी नेकी पर नहीं है. Rather only in God's grace. बल्कि सिर्फ खुदा के फजल में है. Hallelujah. Hallelujah. Tell us in Holy Scripture, Romans chapter 5 verse 20. बाइबल मुकद्दस हमें बताती है रोमियो 5 बाब और 20 आयत में. Thanks God for this verse. खुदा का शुक्र है. This verse exclude us from disappear. कि ये आयत हमें मायूस से निकाल कर and add to our new hope. नई उम्मीद में शामिल करती है. Which make us stronger. जिससे हमें तकवीत मिलती है. John written his gospel about the God's love. यूहन्ना के अंजील में लिखा है खुदा की मोहब्बत. God love is a great salvation for us. की मोहब्बत हमारे एक अजीम तोहफा है. John chapter 3 and verse 16. यूहन्ना के अंजील 3 बाब 16 आयत में. It is written in the word of Lord. खुदा के कलाम में लिखा है. For this is how God loved the world. He gave his one and only son, so that everyone who believes in him will not perish, but have eternal life. क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपने इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए. आमीन. आमीन. हालेलुया. हालेलुया. Gift is given without permission. तोहफा बगैर मांगे दिया जाता है. And is accepted. और कबूल किया जाता. And for the reason that is not paid. और इसके इस कुछ अदा नहीं किया जाता. Otherwise there is no gift. बड़ा तोहफा नहीं रहता. But I so become a bond. बल्कि खरीदी बन जाता है. That's what I have been buying. यानी कोई चीज जो खरीदी गई हो. The gift of God's salvation was given free. खुदा की निजात का तोहफा मुफ्त दिया गया है. He does not offer anything. वो हमें ऐसी कोई चीज पेश नहीं करता. That we have to buy. जो हमें खरीदनी पड़े. He offer a gift. वो हमें तोहफा पेश करता है. Eternal life is a gift from God. हमेशा की जिंदगी खुदा की तरफ से एक अजीम तोहफा है. We do not have to do anything. Gives God grace. खुदा का फजल हासिल करने के लिए हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है. If salvation is due to action, अगर निजात अमाल के सबब से होती है, we could have pride on what we did for our salvation. तो जो कुछ हम अपनी निजात के लिए करते हैं, उस पर फक्र कर सकते थे. Where the pride? बस फक्र कहाँ रहा? It's not enough. इसकी गुंजाइश ही नहीं. What law is due to? कौन सी शरीयत के सबब से? What is the law of action? क्या अमाल की शरीयत से? No. नहीं. But by law of faith. बल्कि ईमान की शरीयत से. The total cost of salvation is paid. निजात की पूरी कीमत अदा कर दी गई थी. The work of salvation has already been done on cross. निजात Jesus. निजात का काम यीशु के वसीला से सलीब पर पहले किया जा चुका था. Our job is to get the gift. हमारा काम इस तोहफे को वसूल करना है. What is given without permission? जो मांगे बगैर दिया गया है. Amen. Amen. But this gift is with him. मगर ये तोहफा उसके पास है. Because we should remember there is no gift. क्योंकि हमें याद रखना चाहिए कि कोई तोहफा until it's accepted. तोहफा नहीं होता जब तक उसे कबूल ना किया जाए. Once you accepted the Lord Jesus as our savior. जो कोई खुदा यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं. Please listen. मेहरबानी से सुने. It's right now. अब सही वक्त. Today God's call you only to do one thing. आज खुदा आपको सिर्फ एक काम करने के लिए बुलाता है. His son does not need anything else by accepting his rescue. कि उसके बेटे को अपना निजात दहिंदा कबूल करें.
once who accepted Lord Jesus as their savior, जो कोई खुदा यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल करता है, please listen, गौर से सुने, it's right now, अब सही वक्त है, God's called you to do only one thing, आज खुदा आपको सिर्फ एक काम करने के लिए बुलाता है, his son does not need anything else but accepting his rescue, कि बेटे को अपना निजात दहिंदा कबूल करे, किसी और चीज की जरूरत नहीं है, let's say to God, आज खुदा से कहें, oh Lord, ऐ खुदा, I do not bring anything in my hand, अपने हाथ में कुछ नहीं rather only be torn with your cross. बल्कि मैं सिर्फ तेरी सलीब से चिमटा हूँ. We should be two stirred. हमें दो डेरे लगाने चाहिए. Once of sins. एक गुनाहों का. And other of our good things. दूसरे अच्छे कामों का. Then both of them should lack without Jesus. फिर इन दोनों को छोड़कर यीशु की तरफ दौड़ जाना चाहिए. How is our Savior? हमारा कैसा निजात दहिंदा है? And how it is big? और इसमें कितनी बड़ी निजात है? He is the great and life. वो अजीब और चलाली है. He is the great God. वो बड़ी कुदरत वाला खुदा है. There are many things to do. हर काम करने में कादिर है. Amen. Amen.